एक गहरे समुंदर के नीचे मैं ग्लास के एक छोटे से कैप्सूल में था। हर तरफ पानी का अंधेरा फैला हुआ था और सिर्फ रोशनी की एक पतली सी लकीर साथ थी। कैप्सूले धीरे धीरे नीचे उतर रहा था, जैसे जमीन भी पानी के अंदर छुपी हो और हर तरफ अजीब सी खामोशी थी, जिसमें आवाज भी डूब जाती हो। मैं अपने सामने लगे शीशे से बाहर देखता रहा, मछलियां रोशनी के साथ तैर रही थी। कुछ दूर से एक बड़ी सी छाया गुजरी, जैसे समुंदर ने सांस ली हो गहरी। हर सेकंड के साथ प्रेशर बढ़ रहा था, मगर अंदर सब कुछ शांत था। जैसे बाहर का शोर यहाँ तक नहीं आता, सिर्फ सोच ही यहाँ सफर करती। एक छोटी स्क्रीन पर नंबर्स चल रहे थे, डेप्थ और टाइम का हिसाब दिया जा रहा था, मगर मुझे लग रहा था जैसे ये नंबर्स मेरी ही सोच को नाप रहे हो। नीचे कहीं रोशनी का एक अनजान सा टुकड़ा दिखा, जैसे समुंदर के अंदर भी शहर हो, और वो शहर पानी के सपने में खुद को छुपा रहा हो। अपने हाथ कैप्सूल की दीवार पर रखे, ठंडी सी वाइब्रेशन महसूस हुई, जैसे समुंदर मुझे पहचान रहा हो और अपनी गहराई में बुला रहा हो। अचानक कैप्सूल थोड़ा रुक गया और बाहर सब कुछ हिलता हुआ लगा, जैसे वक्त भी पानी के साथ बह रहा हो और मैं उसी फ्लो का हिस्सा बन गया हूँ। मुझे याद आने लगे ऊपर के लम्हे, जब मैं ज़मीन पर दौड़ता था, जब हर चीज जल्दी में होती थी और मैं कभी रुककर सोचता नहीं था। यहाँ नीचे सब कुछ अलग था, हर चीज धीरे और गहरी लग रही थी, जैसे जिंदगी ने स्पीड कम कर दी हो और मुझे सुनने का वक्त दिया हो। एक डाइवर का शैडो नजर आया दूर से, जो पानी में हल्की मूवमेंट कर रहा था। उसकी रोशनी मुझे छू कर गुजरी, जैसे वो भी एक कहानी लेकर आया हो। मैं सोच रहा था कि ये समुंदर सिर्फ पानी का जहां नहीं हो सकता, ये तो उन सब ख्यालों का घर है जो जमीन पर जगह नहीं पाते। हर लहर एक पुरानी याद जैसी थी, जो आकर फिर से खो जाती थी, और हर बबल एक छोटा सा सच, जो ऊपर जाकर टूट जाता था। कैप्सूल धीरे धीरे नीचे उतरता रहा और मैं अपनी सांस को महसूस करता रहा। हर सांस जैसे एक फैसला हो, जो मुझे जिंदा रखता हो। नीचे एक पुरानी स्ट्रक्चर दिखी, जैसे किसी खोए हुए शहर का हिस्सा, लोहे और पत्थर से बना हुआ, मगर पानी के नीचे जिंदा सा। उस स्ट्रक्चर के पास जाते ही लाइट अपने आप जलने
मुझे पहचान लिया हो और अंदर आने का इशारा दिया हो। मैं उस ग्लास से बाहर देख रहा था और मुझे लगा ये सिर्फ जगह नहीं, ये एक भूली हुई दुनिया है जो अब भी सांस ले रही है। हर पाइप, हर दीवार, हर कोना एक पुरानी कहानी कह रहा था, जैसे समुंदर ने उसे छुपाया नहीं बल्कि संभाल कर रखा हो। मुझे लगा इंसान भी ऐसा ही होता है, अपनी गहराइयों में कुछ छुपा लेता है जो ऊपर की दुनिया को नजर नहीं आता, मगर अंदर हमेशा जिंदा रहता है। कैप्सूल अब स्टेबल हो गया था और मैं उस पूरी दुनिया को देख रहा था। ना डर था ना जल्दी थी, बस एक गहरी सी समझ थी। मैंने अपने अंदर एक सुकून महसूस किया, जैसे हर टेंशन पानी में घुल गया हो और सिर्फ मैं और मेरा ख्याल बचा हो, जो इस गहराई में भी साथ था। वापस ऊपर आते हुए समुंदर हल्की रोशनी में बदल गया, जैसे अंधेरा पीछे रह गया हो। और मैं जमीन की तरफ लौट रहा था, मगर अंदर कुछ नया लेकर। जमीन पर आते ही हवा लग लगी, मगर मैं पहले जैसा नहीं था। अब मैं समुंदर को सिर्फ पानी नहीं, एक जिंदा किताब समझ चुका था। और अब जब भी मैं खामोश होता हूँ, मैं उस गहराई को याद करता हूँ, जहाँ शोर नहीं सिर्फ समझ होती है और जिंदगी अपनी असली शक्ल में होती है। एक गहरे समुंदर के नीचे मैं ग्लास के एक छोटे से कैप्सूल में था। हर तरफ पानी का अंधेरा फैला हुआ था और सिर्फ रोशनी की एक पतली सी लकीर साथ थी। कैप्सूले धीरे धीरे नीचे उतर रहा था, जैसे जमीन भी पानी के अंदर छुपी हो और हर तरफ अजीब सी खामोशी थी, जिसमें आवाज भी डूब जाती हो। मैं अपने सामने लगे शीशे से बाहर देखता रहा, मछलियां रोशनी के साथ तैर रही थी। कुछ दूर से एक बड़ी सी छाया गुजरी, जैसे समुंदर ने सांस ली हो गहरी। हर सेकंड के साथ प्रेशर बढ़ रहा था, मगर अंदर सब कुछ शांत था, जैसे बाहर का शोर यहाँ तक नहीं आता। सिर्फ सोच ही यहाँ सफर करती। एक छोटी स्क्रीन पर नंबर्स चल रहे थे, डेप्थ और टाइम का हिसाब दिया जा रहा था, मगर मुझे लग रहा था जैसे ये नंबर्स मेरी ही सोच को नाप रहे हो। नीचे कहीं रोशनी का एक अनजान सा टुकड़ा दिखा, जैसे समुंदर के अंदर भी शहर हो, और वो शहर पानी के सपने में खुद को छुपा रहा हो। मैंने अपने हाथ कैप्सूल की दीवार पर रखे, ठंडी सी वाइब्रेशन महसूस हुई।
जैसे समुंदर मुझे पहचान रहा हो और अपनी गहराई में बुला रहा हो। अचानक कैप्सूल थोड़ा रुक गया और बाहर सब कुछ हिलता हुआ लगा, जैसे वक्त भी पानी के साथ बह रहा हो और मैं उसी फ्लो का हिस्सा बन गया हूँ। मुझे याद आने लगे ऊपर के लम्हे, जब मैं ज़मीन पर दौड़ता था, जब हर चीज जल्दी में होती थी और मैं कभी रुककर सोचता नहीं था। यहाँ नीचे सब कुछ अलग था, हर चीज धीरे और गहरी लग रही थी, जैसे जिंदगी ने स्पीड कम कर दी हो और मुझे सुनने का वक्त दिया हो। एक डाइवर का शैडो नजर आया दूर से, जो पानी में हल्की मूवमेंट कर रहा था। उसकी रोशनी मुझे छू कर गुजरी, जैसे वो भी एक कहानी लेकर आया हो। मैं सोच रहा था कि ये समुंदर सिर्फ पानी का जहां नहीं हो सकता, ये तो उन सब ख्यालों का घर है जो जमीन पर जगह नहीं पाते। हर लहर एक पुरानी याद जैसी थी, जो आकर फिर से खो जाती थी, और हर बबल एक छोटा सा सच जो ऊपर जाकर टूट जाता था। कैप्सूल धीरे धीरे नीचे उतरता रहा और मैं अपनी सांस को महसूस करता रहा। हर सांस जैसे एक फैसला हो जो मुझे जिंदा रखता हो। नीचे एक पुरानी स्ट्रक्चर दिखी, जैसे किसी खोए हुए शहर का हिस्सा, लोहे और पत्थर से बना हुआ, मगर पानी के नीचे जिंदा सा। उस स्ट्रक्चर के पास जाते ही लाइट अपने आप जलने लगी, जैसे किसी ने मुझे पहचान लिया हो और अंदर आने का इशारा दिया हो। मैं उस ग्लास से बाहर देख रहा था और मुझे लगा ये सिर्फ जगह नहीं, ये एक भूली हुई दुनिया है जो अब भी सांस ले रही है। हर पाइप, हर दीवार, हर कोना एक पुरानी कहानी कह रहा था, जैसे समुंदर ने उसे छुपाया नहीं बल्कि संभाल कर रखा हो। मुझे लगा इंसान भी ऐसा ही होता है, अपनी गहराइयों में कुछ छुपा लेता है जो ऊपर की दुनिया को नजर नहीं आता, मगर अंदर हमेशा जिंदा रहता है। कैप्सूल अब स्टेबल हो गया था और मैं उस पूरी दुनिया को देख रहा था। ना डर था ना जल्दी थी, बस एक गहरी सी समझ थी। मैंने अपने अंदर एक सुकून महसूस किया, जैसे हर टेंशन पानी में घुल गया हो और सिर्फ मैं और मेरा ख्याल बचा हो, जो इस गहराई में भी साथ था। वापस ऊपर आते हुए समुंदर हल्की रोशनी में बदल गया, जैसे अंधेरा पीछे रह गया हो और मैं जमीन की तरफ लौट रहा था, मगर अंदर कुछ नया लेकर जमीन
मगर मैं पहले जैसा नहीं था। अब मैं समुंदर को सिर्फ पानी नहीं, एक जिंदा किताब समझ चुका था। और अब जब भी मैं खामोश होता हूँ, मैं उस गहराई को याद करता हूँ, जहाँ शोर नहीं सिर्फ समझ होती है, और जिंदगी अपनी असली शक्ल में होती है। एक गहरे समुंदर के नीचे मैं ग्लास के एक छोटे से कैप्सूल में था। हर तरफ पानी का अंधेरा फैला हुआ था, और सिर्फ रोशनी की एक पतली सी लकीर साथ थी। कैप्सूले धीरे धीरे नीचे उतर रहा था, जैसे जमीन भी पानी के अंदर छुपी हो, और हर तरफ अजीब सी खामोशी थी, जिसमें आवाज भी डूब जाती हो। मैं अपने सामने लगे शीशे से बाहर देखता रहा, मछलियां रोशनी के साथ तैर रही थी। कुछ दूर से एक बड़ी सी छाया गुजरी, जैसे समुंदर ने सांस ली हो गहरी। हर सेकंड के साथ प्रेशर बढ़ रहा था, मगर अंदर सब कुछ शांत था। जैसे बाहर का शोर यहाँ तक नहीं आता, सिर्फ सोच ही यहाँ सफर करती। एक छोटी स्क्रीन पर नंबर्स चल रहे थे, डेप्थ और टाइम का हिसाब दिया जा रहा था, मगर मुझे लग रहा था जैसे ये नंबर्स मेरी ही सोच को नाप रहे हो। नीचे कहीं रोशनी का एक अनजान सा टुकड़ा दिखा, जैसे समुंदर के अंदर भी शहर हो, और वो शहर पानी के सपने में खुद को छुपा रहा हो। मैंने अपने हाथ कैप्सूल की दीवार पर रखे, ठंडी सी वाइब्रेशन महसूस हुई, जैसे समुंदर मुझे पहचान रहा हो, और अपनी गहराई में बुला रहा हो। अचानक कैप्सूल थोड़ा रुक गया, और बाहर सब कुछ हिलता हुआ लगा, जैसे वक्त भी पानी के साथ बह रहा हो, और मैं उसी फ्लो का हिस्सा बन गया हूँ। मुझे याद आने लगे ऊपर के लम्हे, जब मैं ज़मीन पर दौड़ता था, जब हर चीज जल्दी में होती थी, और मैं कभी रुककर सोचता नहीं था। यहाँ नीचे सब कुछ अलग था, हर चीज धीरे और गहरी लग रही थी, जैसे जिंदगी ने स्पीड कम कर दी हो, और मुझे सुनने का वक्त दिया हो। एक डाइवर का शैडो नजर आया दूर से, जो पानी में हल्की मूवमेंट कर रहा था। उसकी रोशनी मुझे छू कर गुजरी, जैसे वो भी एक कहानी लेकर आया हो। मैं सोच रहा था कि ये समुंदर सिर्फ पानी का जहां नहीं हो सकता, ये तो उन सब ख्यालों का घर है, जो जमीन पर जगह नहीं पाते। हर लहर एक पुरानी याद जैसी थी, जो आकर फिर से खो जाती थी, और हर बबल एक छोटा सा सच, जो ऊपर जाकर टूट जाता था। कैप्सूल धीरे धीरे नीचे उतर
करता रहा और मैं अपनी सांस को महसूस करता रहा। हर सांस जैसे एक फैसला हो जो मुझे जिंदा रखता हो। नीचे एक पुरानी स्ट्रक्चर दिखी, जैसे किसी खोए हुए शहर का हिस्सा, लोहे और पत्थर से बना हुआ, मगर पानी के नीचे जिंदा सा। उस स्ट्रक्चर के पास जाते ही लाइट अपने आप जलने लगी, जैसे किसी ने मुझे पहचान लिया हो और अंदर आने का इशारा दिया हो। मैं उस ग्लास से बाहर देख रहा था और मुझे लगा ये सिर्फ जगह नहीं, ये एक भूली हुई दुनिया है जो अब भी सांस ले रही है। हर पाइप, हर दीवार, हर कोना एक पुरानी कहानी कह रहा था, जैसे समुंदर ने उसे छुपाया नहीं बल्कि संभाल कर रखा हो। मुझे लगा इंसान भी ऐसा ही होता है, अपनी गहराइयों में कुछ छुपा लेता है जो ऊपर की दुनिया को नजर नहीं आता, मगर अंदर हमेशा जिंदा रहता है। कैप्सूल अब स्टेबल हो गया था और मैं उस पूरी दुनिया को देख रहा था। ना डर था ना जल्दी थी, बस एक गहरी सी समझ थी। मैंने अपने अंदर एक सुकून महसूस किया, जैसे हर टेंशन पानी में घुल गया हो और सिर्फ मैं और मेरा ख्याल बचा हो, जो इस गहराई में भी साथ था। वापस ऊपर आते हुए समुंदर हल्की रोशनी में बदल गया, जैसे अंधेरा पीछे रह गया हो। और मैं जमीन की तरफ लौट रहा था, मगर अंदर कुछ नया लेकर। जमीन पर आते ही हवा लग लगी, मगर मैं पहले जैसा नहीं था। अब मैं समुंदर को सिर्फ पानी नहीं, एक जिंदा किताब समझ चुका था। और अब जब भी मैं खामोश होता हूँ, मैं उस गहराई को याद करता हूँ, जहाँ शोर नहीं सिर्फ समझ होती है और जिंदगी अपनी असली शक्ल में होती है। एक गहरे समुंदर के नीचे मैं ग्लास के एक छोटे से कैप्सूल में था। हर तरफ पानी का अंधेरा फैला हुआ था और सिर्फ रोशनी की एक पतली सी लकीर साथ थी। कैप्सूले धीरे धीरे नीचे उतर रहा था, जैसे जमीन भी पानी के अंदर छुपी हो और हर तरफ अजीब सी खामोशी थी, जिसमें आवाज भी डूब जाती हो। मैं अपने सामने लगे शीशे से बाहर देखता रहा, मछलियां रोशनी के साथ तैर रही थी। कुछ दूर से एक बड़ी सी छाया गुजरी, जैसे समुंदर ने सांस ली हो गहरी। हर सेकंड के साथ प्रेशर बढ़ रहा था, मगर अंदर सब कुछ शांत था, जैसे बाहर का शोर यहाँ तक नहीं आता। सिर्फ सोच ही यहाँ सफर करती। एक
एक छोटी स्क्रीन पर नंबर्स चल रहे थे। डेप्थ और टाइम का हिसाब दिया जा रहा था, मगर मुझे लग रहा था जैसे ये नंबर्स मेरी ही सोच को नाप रहे हो। नीचे कहीं रोशनी का एक अनजान सा टुकड़ा दिखा, जैसे समुंदर के अंदर भी शहर हो, और वो शहर पानी के सपने में खुद को छुपा रहा हो। मैंने अपने हाथ कैप्सूल की दीवार पर रखे, ठंडी सी वाइब्रेशन महसूस हुई, जैसे समुंदर मुझे पहचान रहा हो और अपनी गहराई में बुला रहा हो। अचानक कैप्सूल थोड़ा रुक गया और बाहर सब कुछ हिलता हुआ लगा, जैसे वक्त भी पानी के साथ बह रहा हो और मैं उसी फ्लो का हिस्सा बन गया हूँ। मुझे याद आने लगे ऊपर के लम्हे, जब मैं ज़मीन पर दौड़ता था, जब हर चीज जल्दी में होती थी और मैं कभी रुककर सोचता नहीं था। यहाँ नीचे सब कुछ अलग था, हर चीज धीरे और गहरी लग रही थी, जैसे जिंदगी ने स्पीड कम कर दी हो और मुझे सुनने का वक्त दिया हो। एक डाइवर का शैडो नजर आया दूर से, जो पानी में हल्की मूवमेंट कर रहा था। उसकी रोशनी मुझे छू कर गुजरी, जैसे वो भी एक कहानी लेकर आया हो। मैं सोच रहा था कि ये समुंदर सिर्फ पानी का जहां नहीं हो सकता, ये तो उन सब ख्यालों का घर है जो जमीन पर जगह नहीं पाते। हर लहर एक पुरानी याद जैसी थी, जो आकर फिर से खो जाती थी, और हर बबल एक छोटा सा सच जो ऊपर जाकर टूट जाता था। कैप्सूल धीरे धीरे नीचे उतरता रहा और मैं अपनी सांस को महसूस करता रहा। हर सांस जैसे एक फैसला हो जो मुझे जिंदा रखता हो। नीचे एक पुरानी स्ट्रक्चर दिखी, जैसे किसी खोए हुए शहर का हिस्सा, लोहे और पत्थर से बना हुआ, मगर पानी के नीचे जिंदा सा। उस स्ट्रक्चर के पास जाते ही लाइट अपने आप जलने लगी, जैसे किसी ने मुझे पहचान लिया हो और अंदर आने का इशारा दिया हो। मैं उस ग्लास से बाहर देख रहा था और मुझे लगा ये सिर्फ जगह नहीं, ये एक भूली हुई दुनिया है जो अब भी सांस ले रही है। हर पाइप, हर दीवार, हर कोना एक पुरानी कहानी कह रहा था, जैसे समुंदर ने उसे छुपाया नहीं बल्कि संभाल कर रखा हो। मुझे लगा इंसान भी ऐसा ही होता है, अपनी गहराइयों में कुछ छुपा लेता है जो ऊपर की दुनिया को नजर नहीं आता, मगर अंदर हमेशा जिंदा रहता है। कैप्सूल अब स्टेबल हो गया था और मैं उस पूरी दुनिया को देख रहा था।
ना डर था ना जल्दी थी, बस एक गहरी सी समझ थी। मैंने अपने अंदर एक सुकून महसूस किया, जैसे हर टेंशन पानी में घुल गया हो और सिर्फ मैं और मेरा ख्याल बचा हो। जो इस गहराई में भी साथ था, वापस ऊपर आते हुए समुंदर हल्की रोशनी में बदल गया, जैसे अंधेरा पीछे रह गया हो। और मैं जमीन की तरफ लौट रहा था, मगर अंदर कुछ नया लेकर। जमीन पर आते ही हवा अलग लगी, मगर मैं पहले जैसा नहीं था। अब मैं समुंदर को सिर्फ पानी नहीं, एक जिंदा किताब समझ चुका था। और अब जब भी मैं खामोश होता हूँ, मैं उस गहराई को याद करता हूँ, जहाँ शोर नहीं सिर्फ समझ होती है, और जिंदगी अपनी असली शक्ल में होती है।